السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. تمام تعریف و ستائش اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے، اس کی ذات بابرکت ہے، اس کی ذات ہر عیب سے پاک ہے، وہ اکیلا اور واحد و تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، پروردگار ہے، رب العالمین ہے. اسی نے اس کائنات کو پیدا کیا، وہی اس کائنات کا نظام چلا رہا ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن مجید میں 29 پارے کے ابتدا میں سورہ ملک کی ابتدائی آیات میں نے پڑھی ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تبارک الذی بیدہ الملک، بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضہ قدرت میں بادشاہت ہے، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اسی نے موت اور حیات کو پیدا کیا ہے، الذی خلق الموت، اس نے موت کو تخلیق دیا، وہ موت کا خالق ہے، والحیات، اس نے زندگی کو بھی پیدا کیا اور وہ زندگی کا بھی مالک ہے، وکیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں سوال کیا ہے کہ تم اپنے رب کا کیسے انکار کر سکتے ہو، وکنتم امواتا، جبکہ تم مرے ہوئے تھے، لم یکن شیئا مذکورا، تمہاری حالت یہ تھی کہ تم قابل ذکر شے نہیں تھے، کون جانتا تھا تمہیں، آج سے تمہاری پیدائش سے پہلے جبکہ تمہارا وجود نہیں تھا، تمہارا نام و نشان نہیں تھا، کوئی تمہارا جاننے والا، کوئی تمہارا پہچاننے والا، کوئی تمہاری تعریف کرنے والا، کوئی تمہاری مذمت کرنے والا، کوئی نہیں تھا، لم یکن شیئا مذکورا، کوئی تمہارا ذکر کرنے والا نہیں تھا. انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج، بے شک ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا، وجعلناه سميعا بصيرا، اور ہم نے اس کو دیکھتا اور سنتا ہوا انسان بنایا. حاضرین کرام، سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے سوال کیا، وکیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا، فاحیاکم، تم تو مرے ہوئے تھے، تمہارا ذکر نہیں تھا، تمہارا وجود نہیں تھا، ہم نے تم کو پیدا کیا، ثم خلقناکم، ثم یمیتکم، پھر ہم ہی تم کو مار ڈالیں گے، ثم یحییکم، پھر تم کو زندہ کریں گے، ثم الیہ ترجعون، پھر تم کو اپنے رب کی طرف پلٹایا جائے گا. ایسی بہت سی آیتیں ہم کو قرآن مجید میں ملیں گی جس سے پتا چلتا ہے کہ یہ انسان کا دنیا میں آنا، یہاں زندگی گزارنا، یہاں مختلف اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنا، پھر اس کے بعد آنن فانن اس دنیا سے رخصت ہو جانا، کوئی نہیں جانتا کہ اس کو موت کب آنے والی ہے، کہاں آنے والی ہے، کس حال میں آنے والی ہے، زمین پہ آنے والی ہے، فضا میں آنے والی ہے، پانی میں آنے والی ہے، آگ میں آنے والی ہے، دم گھٹ کے مرنے والا ہے، دوا خانے میں مرنے والا ہے، جنگل میں جا کے مرنے والا ہے، کسی جانور کا شکار ہونے والا ہے،
या कोई बम का या गोली का निशाना बनने वाला है, या कोई बीमारी है मुहल्लिक जो उसको अपने आगोश में लेकर इतना घुलाएगी कि हफ्तों बिस्तर पर रहेगा, महीनों बिस्तर पर रहेगा, बरसों पैर रगड़ रगड़ के इस दुनिया से हसरत व आस के साथ रुखसत हो जाएगा। وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, कोई नफ्स नहीं जानता कि वो जमीन के किस हिस्से में जाकर मरने वाला है। कुरान मजीद ने जगह जगह इंसान को ललकारा है, उसको याद दिलाया है, उसको आगाह किया है, मुतनब्बे किया है, वार्निंग दी है, नोटिस जारी की है उसके नाम पर, उसको मेमो इशू किया गया है, उसके नाम अल्लाह की तरफ से समन जारी कर दिया गया है कि तुमको अल्लाह के हुजूर में हाजिर होना है। क्या तुमने समझ रखा है कि तुमको यूं ही पैदा करके छोड़ दिया गया है? और क्या तुमको हमारी तरफ पलट के आना नहीं है? रब्बुल अर्शिल करीम, बहुत बाबरकत जात है वो जिसने तुमको पैदा किया, और वो रब्बे अर्श, वो रब है अर्श अजीम का, वो एक अजमत वाले अर्श का मालिक है। हाज़रीन किराम, अल्लाह ताला ने इंसान को उसकी हकीकत याद दिलाई और फिर अपनी कुदरत का भी उसको इशारा दिया, कुदरत के बारे में उसको बता दिया कि वो ज़ात जिसने तुमको वजूद बख्शा है बड़ी ज़बरदस्त है, बड़ी बाबरकत है, बड़ी कुदरतों वाली है, और वो तुम्हारी परवरदिगार है, वो तुम्हारी पालनहार है, वो तुम्हारी मुहसिन है जिसने तुम पर पैदा करके तुम पर एहसान किया। ये ज़िंदगी उसने दी, बगैर मांगे कि उसने तुमको इस दुनिया में भेजा दिया। अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम अपने रब को पहचानो। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वो देखना चाहता है इस मौत और हयात के उलट फेर से कि तुम में कौन है जो बेहतरीन अमल करके अपने रब के पास पहुंच जाता है। हाज़रीन किराम, हम रोजाना आए दिन जनाजों में शिरकत करते हैं, लोगों की मौत की खबरें पढ़ते हैं, हादसात से भरा हुआ अखबार रोजाना हमारे हाथ में होता है। कोई दिन ऐसा नहीं होता जिसमें लोगों की नागहानी मौत की खबरें अखबारों में ना छपती। हम न्यूज चैनल्स पे देखते हैं कि अशिया जल रही हैं, धमाके हो रहे हैं, बरख्चे उड़ रहे हैं, और जीता जागता इंसान देखते ही देखते मौत के घाट उतर जाता है, और चंद घंटे चंद मिनट पहले जो हंस रहा है, बोल रहा है, जिंदगी के मंसूबे बना रहा है, तरक्की की ख्वाब देख रहा है, उसके वालिदैन उससे उम्मीदें वाबस्ता किए हुए हैं, उसके घर वाले उसके उससे उम्मीदें वाबस्ता किए हुए हैं, कोई शादी करने का मंसूबा बना रहा है, कोई मुलाजिमत करने का मंसूबा बना रहा है, कोई आगे बढ़ने और तरक्की करने की बातें कर रहा है, कोई ईद और त्यौहार मनाने की कोशिश में लगा हुआ है, और एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होता चला जा रहा है, लेकिन किसको पता है कि जिस सवारी के ऊपर वो सवार हो रहा है, चाहे वो बाइक की शक्ल में हो, चाहे वो साइकिल की शक्ल में हो, चाहे वो ऑटो और टैक्सी की शक्ल में हो, चाहे वो बस और एरोप्लेन की शक्ल में हो, चाहे वो ट्रेन की शक्ल में हो, ये सवारियां हैं, और चाहे वो पानी के जहाज़ की शक्ल में हो, ये सब अल्लाह की पैदा करदा सवारियां हैं। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से इनको पैदा किया है, अपने फजल व करम से इंसान के काबू में दे दिया। इंसान समझता है कि हमने टेक्नोलॉजी के जरिए से, तकनीक के जरिए से, साइंस के जरिए से, और कंपनियों ने उसके मुख्तलिफ डिज़ाइन बनाकर उसके अंदर मुख्तलिफ तरीके और फंक्शंस रख के लोगों को यह आगाह कर दिया है कि इसमें ये सहूलतें हैं और इसके अंदर इस तरह से बैठना चाहिए, इसमें सीटें ऐसी बनाई गई हैं, इसमें दरवाजे और खिड़कियां इस तरह से लगाए गए हैं, इसका इंजन इस तरह से बनाया गया है, इसका स्टीयरिंग इस तरह से बनाया गया है। पता नहीं कितनी तफसीलात कंपनियां उसके बारे में लोगों को बताती हैं, और लोग जब उसको इस्तेमाल करने लगते हैं तो खुश हो जाते हैं कि क्या आरामदेह सवारी हमको मिल गई है। और जब इस आरामदेह सवारी के ऊपर इंसान सवार होता है तो उस
उसको चाहिए कि वो अपने उस रब को याद रखे जिसने उसको ये नेमत उज़्मा से नवाजा है। और अगर उसकी कुदरत चाहती है कि एक लम्हे के लिए, एक पलक झपकती देर के लिए उसकी ये सवारी जब उसके काबू से बाहर हो जाती है, तो वो खुद भी और उसके साथ न जाने कितने लोग हैं जो अभी जिंदा हैं और अभी हंसते खेलते हैं, अभी जिंदगी के मुस्तकबिल के मंसूबे बना रहे हैं और सुनहरे ख्वाब देख रहे हैं। किसी को पता नहीं है कि एक लम्हे की झपक उसको हमेशा की मौत की नींद सुला सकती है। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ हर तरह की तालीम अपने उम्मतियों को दी है और अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों के जरिए से अपने बंदों को हर तरह से यह याद दिलाया है कि उसका और उसके रब का एक ताल्लुक है जो कभी मुनक़ता नहीं होता, चाहे बंदा उसको माने या ना माने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जब तुम अपने घर के बाहर निकलो, कदम निकालो, तो दुआ पढ़ लिया, हाय हाय, बाय बाय, टाटा, ये लाना है, वो लाना है, देखो ये काम याद से करके आना, देखो वो काम याद से करके आना, देखो तुम लोग मैं आने तक ये काम करके रखना। निकलते वक्त आदमी अपने घर से अपने घर वालों को, अपने दोस्त सहबाब को, अपने मिलने जुलने वालों को कितनी बातें याद दिलाता है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर हुक्म दिया कि जब अपने घर से बाहर कदम निकालो तो अल्लाह का नाम पढ़ो, बिस्मिल्लाह, और अपनी तदबीर पर, अपनी सवारी पर, अपने आने जाने पर, अपने तजुर्बों पर, अपने मुशाहिदों पर, अपनी सवारियों पर भरोसा मत करो, बल्कि कहो तवक्कल तो अल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मैं ये जितने काम कर रहा हूँ, करने जा रहा हूँ, बाहर जा रहा हूँ, आ रहा हूँ, ये तो मैं कर रहा हूँ, अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है, मुझे मगर मुझे भरोसा है तो सिर्फ अल्लाह की दाद पर। तवक्कल तो अल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह की ताकत है, अल्लाह की कुव्वत है, उसके सिवा कोई नहीं है कुछ करने वाला। ये तौहीद की तालीम है जो बंदे मोमिन को दी गई। आदमी ने किराम सुबह से शाम तक बीसियों मरतबे हम अपने घरों से निकलते हैं। हमको चाहिए कि हमको जो तालीम दी गई है, जब हम अपने घर से बाहर निकलें तो पहले हमारा काम ये होना चाहिए कि हम घर से बाहर निकलते वक्त की दुआ पढ़ लिया करें, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और आज तो सूरत हाल ये है कि आदमी अपने घर से निकलते ही उसकी सवारी उसके साथ लगी हुई। सवारी उस जमाने में तो जानवर की शक्ल में हुआ करती थी, घोड़े थे, गधे थे, खच्चर थे, ऊंट थे, या फिर हिंदुस्तान जैसा माहौल है तो बैल और गायें थीं। इन जानवरों के ऊपर लोग सवार होकर अपना अपना सफ़र किया करते थे। फिर उसके बाद दुनिया ने तरक्की की, पहिए की इजाद हुई, और पहिए की इजाद के बाद हजारों लाखों किस्म की सवारियां इंसान ने बना डाली। अब क़यामत तक किसी किस्म की कोई भी सवारी इजाद होगी, लेकिन अल्लाह का दीन यूनिवर्सल है, हमेशा कायम रहने वाला है, और इस दीन के अंदर सिखाई गई मसनून दुआएं आने वाली हर सवारी को सूट करती। आप किसी सवारी के ऊपर सवार हो जाइए, फिजा में उड़ने वाला तैयारा हो कि रॉकेट हो, छोटी सी कश्ती हो कि बड़ा सा पानी का जहाज हो, या फिर छोटी सी सवारी जमीन पर चलने वाली साइकिल की शक्ल में हो, या बड़ी से बड़ी कोई बस की सवारी हो, जिस सवारी के ऊपर भी इंसान कदम रखे तो उसको याद करना चाहिए कि ये जो नेमत मुझे सवारी की शक्ल में मिली है ये अल्लाह की तरफ से। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखलाई अपने उम्मतियों को, पढ़ो बिस्मिल्लाह सुभान अल्लज़ी सख़र लना हादा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन। अपने कुदरत से, अपने हाथों से, अपने पैरों से, अपने देखने से, अपने गियर, क्लच, ब्रेक को इस्तेमाल करने से आज़ाद हो जाओ। इस गाड़ी के हर फंक्शन को अल्लाह के हवाले कर दो।
क्या कहो? सुभानल्लज़ी सख्खर लना हादा, पाक है वो जात जिसने इस सवारी को हमारे कंट्रोल में कर दिया। वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन, हम हरगिज़ इस काबिल नहीं थे कि इसको अपने काबू में कर लेते हैं। क्या शानदार दुआ है, क्या बेहतरीन दुआ है कि बंदा सवारी के ऊपर सफर कर रहा है, चाहे वो जानवर भी हो, तो आदमी को ये सलाहियत किसने अता की कि वो बड़े से बड़े जानवर को अपने काबू में कर ले। एक हाथी जैसा बड़े जानवर को भी इंसान अपने काबू में कर लेता है, उसको ऐसा सिधाता है, ऐसा ट्रेन करता है कि उसकी पीठ के ऊपर ये दो गज का इंसान सवार हो जाता है, और एक लकड़ी और एक रस्सी के जरिए से उसको डायरेक्शन देता है, जिस तरफ चाहता है उसको मोड़ के ले जाता है, जैसे चाहता है उससे कर्तव्य करवाता है, जब अपन चाहता है उसको खाने के लिए देता है, जब खुद चाहता है तो उसको पीने के लिए देता है, जहां चाहता है उसको बिठा देता है और जहां से चाहता है उसको उठा देता है। इंसान के अंदर जानवर को काबू में रखने की ये सलाहियत किसने दी? सुभानल्लज़ी सख्खर लना हादा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन, उस अल्लाह ने दी है जो इस सवारी का भी मालिक है, खालिक है, और तुम्हारा भी खालिक और मालिक है। ये दुआ सवारियों के ऊपर जब सवार हो तो ये पढ़ने का हुक्म दिया गया, ये सवारी की दुआ सिखलाई गई। वइन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, दुआ के दूसरे हिस्से में उस हकीकत को भी याद दिला दिया गया कि ऐसा नहीं है कि जब तुम यहाँ से निकल रहे हो 100% वापस आओगे, कुछ भी हो सकता है, लेकिन हमेशा इस बात को याद रखना कि तुमको अपने रब की तरफ पलट के जाना, कभी भी कहीं भी किसी भी वक्त किसी की भी मौत आ सकती है। वइज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअख़िरून सा'अतन वला यस्तक़दिमून, जब किसी की मौत का वक्त आता है तो एक साथ आगे ना एक साथ पीछे, ठीक अपने वक्त पर मौत का फरिश्ता उसकी रूह कब्ज़ कर लेता है और कोई ताकत इसको रोक नहीं सकती, कोई तदबीर इसको रोक नहीं सकती, कोई प्रिकॉशंस इसको रोक नहीं सकते, कोई तकनीक और साइंस इसको रोक नहीं सकती। वजह यह है कि अब उसका वक्त आ चुका है। हाज़रीन किराम, जब सवारी के ऊपर इंसान सवार होता है तो ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता दो दिनों में दो भयानक हादसात हमारे शहर के अतराफ और अकनाफ में पेश आए, और एक एक वाकया ऐसा अलमनाक है कि जिसके पढ़कर आंखें अश्बार हो जाती हैं, जिस्म पर कांटे और लर्जा तारी हो जाता है, और हम काफ़ी देर तक सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि वो कैसे लोग थे और कितना खतरनाक और भयानक वक्त था जो उनके ऊपर से गुजर गया। हम लोग भी सवारियों में सफ़र करते हैं, हमको भी आने जाने का मौका होता रहता है। आज वो थे, हैं मुमकिन है कि कभी ये वक्त हम पर आ जाए, अल्लाह महफूज रखे हर एक को हादसात से, लेकिन कोई नहीं जानता। वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, कोई नफ्स नहीं जानता कि वो जमीन के किस हिस्से में जाकर मरने वाला। मौत अटल चीज है। कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिरून मिन्हु फइन्नहु मुलाकीकुम, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कैसे कैसे अंदाज में इस हकीकत को वाज़े करके बयान किया है कि लोगों को जानना चाहिए। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए कि बेशक मौत एक ऐसी अटल हकीकत है, इन्नहु मुलाकी, जब वो तुमसे मुलाकात करके रहेगी, तुमसे मिल के रहेगी। तफिरूना मिन्हु, हालांकि तुम्हारी हालत ये है कि तुम मौत से भागे जाते हो। आदमी मौत से भागता है। जितने लोग मरे अगर मौका मिले तो उनसे पूछा जाए कि जिस वक्त तुम्हारी मौत आई क्या तुम मरने के लिए तैयार थे? यकीनन ये जवाब सबको मालूम है कि हर मरने वाला कहेगा कि वो मरने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन मौत आई और जबरन आई, अपने वक्त पर आई और उसको इस दुनिया से उड़ा ले गई। हम भी आज अगर एक सेकंड के लिए अपनी आंख बंद करके सोचें और अपने आप से पूछें कि क्या आज मुझे मौत आए तो मैं मरने के लिए तैयार हूँ, ये एक सवाल है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फअक्तिरू हादिमिल लज्जातिल मौत,
عمروں کو ختم کرنے والی موت کو اکثر یاد کیا کرو۔ دن میں کوئی وقت نکالو، رات میں کوئی وقت نکالو، بیٹھ جاؤ آنکھیں بند کر کے اور پوچھو اپنے آپ سے کہ کیا آج کی تاریخ میں میں اللہ کے حضور حاضر ہونے کے پوزیشن میں ہوں۔ اگر آج کی رات، آج کا دن، ایک گھنٹے کے بعد، دو گھنٹے کے بعد، اگلے لمحے، اب جو سانس آ رہی ہے اس کے بعد آنے والی سانس تک اگر مجھے موت آ جائے تو کیا میں اپنے رب کے حضور حاضر ہونے کے لیے تیار ہوں؟ حاضرین کرام، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اور یہ تعلیم دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لذتوں کو ختم کرنے والی شے موت کو اکثر یاد کیا کرو۔ اور آپ نے فرمایا کہ لوگوں کے دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے، لوگوں کے دلوں کو ایسے زنگ لگتا ہے جیسے لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے۔ سوال کیا گیا کہ اس کو صاف کرنے کی کیا شکل ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کو کثرت سے یاد کرو اور قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کرو۔ قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں تو قرآن میں اللہ کا نام، اس کا ذکر، اس کی صفات، اس کی ذات، اس کی قدرت کے نمونے، زندگی کے حقائق، پچھلی قوموں کے واقعات، احکام و اصول، عوامر و نواہی، یہ سب انسان کی نظروں کے سامنے سے جب گزرنے لگتے ہیں تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ میں دنیا میں یوں ہی پیدا نہیں کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے انسان اور جنات کو ہماری عبادت کے لیے پیدا کیا۔ تو اس دنیا میں زندگی کا ایک خاص مقصد ہے، کوئی بہت بڑا پلیئر بن جانے سے مقصد حاصل نہیں ہوتا، کوئی بہت بڑی جائیداد حاصل کرنے سے زندگی کا مقصد حاصل نہیں ہوتا، کسی اقتدار کے اوپر پہنچ جانے سے مقصد حاصل نہیں ہوتا، اور صرف باہر چلے جانے سے مقصد حاصل نہیں ہوتا، خوبصورت عورت سے شادی کر لینے سے مقصد حاصل نہیں ہوتا، صرف بچوں کو زندگی میں سیٹل کر دینے سے مقصد حاصل نہیں ہوتا، بلکہ زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اس زندگی میں، مختصر زندگی میں، ہم اپنے رب کو راضی کر کے دنیا سے رخصت ہو۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کامیابی کیا ہے، فیوچر کیا ہے، برائٹ فیوچر کیا ہے، تابناک مستقبل کیا ہے؟ قرآن مجید نے کہا کہ جو کوئی جہنم کی آگ سے بچ گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، وہ کامیاب ہو گیا۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، ہم کامیابی کے کتنے منصوبے بنا رہے ہیں، رات دن لگے ہوئے ہیں کہ میرا مستقبل بن جائے، میرے بچوں کا مستقبل بن جائے، میں کامیاب ہو جاؤں، میں برائٹ ہو جاؤں، بڑی نوکری مجھے مل جائے، بڑا بنگلہ مجھے مل جائے، بڑی سواریاں مجھے مل جائے، اور ہزاروں نہیں لاکھوں کی میری تنخواہ ہونی چاہیے، میں لاکھوں نہیں کروڑوں کمانے والا ہونا چاہیے، میں کروڑوں کا مالک ہونا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں کروڑ کا جو فگر ہے یہ اب بہت چھوٹا ہو گیا، ابھی کل جو بس جلی ہے اس کی قیمت بتائی گئی کہ 1,10,00,000 کی تو بس تھی، 1,10,00,000 اس بس کی قیمت بتائی گئی، یہ تو بس جل گئی، پھر وہ جو جانے گئی ہیں وہ تو لاقیمت، یہ حادثہ ہے، ایکسیڈنٹ ہے، اور یہ کسی کے بھی قابو کے باہر ہے، کچھ بھی وجوہات ہو سکتی، پولیس اپنا کام کرے گی اور انویسٹیگیشن والے اپنا کام کریں گے، کمپنیاں اپنا کام کریں گی، انجینئرس اور ٹیکنیک اور میکینیکل کام کرنے والے لوگ اپنا کام کریں گے، لیکن یہ سب کی تدبیریں اس وقت آ کر فیل ہو جاتی ہیں جب اللہ کا حکم آ جاتا ہے۔ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، جب آدمی کی موت کا وقت آتا ہے تو ایک سیکنڈ آگے نہ ایک سیکنڈ پیچھے، تھوڑی دیر کے لیے، آپ نے اخبارات پڑھے ہیں، نیوز چینلز دیکھے ہیں، جلتی ہوئی بس اور جھلسی ہوئی لاشوں کو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، آپ تصور کیجئے 2 سیکنڈ کے لیے اپنی آنکھ کو بند کر کے سوچئے کہ جس وقت بھیانک آگ لگی لوگ میٹھی نیند سو رہے تھے، اور سواریوں کے اندر جو لگژری بسز ہوتے ہیں، لگژری قسم کے ٹرین میں کمپارٹمنٹس ہوتے ہیں، اور بڑی کمپنیوں کے فلائٹس ہوتے ہیں،
उसके अंदर आदमी की अय्याशी के सामान फराहम किए जाते हैं। जैसे ही बस शहर से दूर निकल जाती है, डीवीडी ऑन कर दिया जाता है, फिल्म लगा दिया जाता है, गाने लगा दिए जाते हैं, फहश मनाजिर लोगों के सामने खोल दिए जाते हैं। हर पैसेंजर चाहे ना चाहे उसको देखने और सुनने पर मजबूर है। रात में 3-4 घंटे की फिल्म देखने के बाद नींद का आ जाना फितरी बात है। अब ये फिल्म देखते वक्त किसको खुदा याद आता, किसको मौत याद आती, कौन अपने खालिक को पहचाने, कौन अपने मालिक को पहचाने, कौन अपनी मौत को याद करे। वो होने के बाद लोग आराम से मीठी नींद सो जाते हैं और 3-4-5 बजे का टाइम, चाहे आप सवारी में हो चाहे घर पे हो, आदमी की बहुत ही पूरे 24 घंटों में ये 3 घंटे बहुत गहरी और बड़ी मीठी मीठी नींद के होते हैं। बीमार पेशेंट भी है, दवाखाने में है, रात भर खांसता होगा, बेचैन होगा, परेशान होगा, लेकिन 3-4 बजे के टाइम उसको भी घंटा 2 घंटे जरूर नींद लग जाती है। ड्यूटी करने वाले को भी ये टाइम नींद लग जाती है, ड्राइवर को भी ये टाइम नींद लग जाती है। और आपने देखा कि नींद ही वो गालिब उंसर है जो इस हादसे का सबब बना कि ड्राइवर साहब को 2 सेकंड के लिए नींद की एक झपकी आ गई और गाड़ी इनके काबू के बाहर हो गई। जब ये गाड़ी किसी डिवाइडर से या कोई और चीज थी जिससे टकरा गई, तो बताया जाता है कि वो जो नीचे डीजल का टैंक था वो फट गया और रगड़ से उसके अंदर से जो आग पैदा हुई, डीजल या पेट्रोल जो होता है आप जानते हैं कि आग उसको कितनी तेजी के साथ अपनी लपेट में ले लेती है। बस एक धमाके के साथ चारों तरफ से आग के भयानक शोलों ने उस बस को अपनी गिरफ्त में ले लिया। और आम बसों में तो हर एक को मालूम है कि पीछे की जो विंड स्क्रीन होती है उसको एग्जिट, इमरजेंसी एग्जिट का नाम दिया जाता है। और हर एक को, उसमें तो सब पढ़े लिखे लोग थे, सब पढ़े लिखे आला तालीम याफ्ता लोग थे, इंजीनियर्स और टेक्निकल किस्म के लोग थे, नौजवान भी उसके अंदर थे, सब के सब भागे भागे पीछे की तरफ गए और उन्होंने समझा कि पीछे खिड़की तोड़ के, आईना तोड़ के कूद जाएंगे। लेकिन ये बस ऐसी बनी हुई है, एयर कंडीशन है, वॉल्वो है, बिल्कुल लेटेस्ट डिजाइन की है, इसके अंदर पीछे से खिड़की को तोड़ने का कोई सामान नहीं, बहुत ही मजबूत खिड़की है। 1-2 नहीं, 20 आदमी पीछे जाकर जमा हो गए, आग की लपेटों में है, चीख पुकार कर रहे होंगे, कोई उनकी फरियाद सुनने वाला नहीं है। और देखते ही देखते क्या औरत, क्या मर्द, क्या शीरखार, क्या जवान, सबके सबको मौत ने अपनी आहोश में ले लिया। और बताया गया है कि 20 खोपड़ियां बस के पिछले हिस्से में से निकली। क्या गुजरती होगी इंसान के ऊपर, हादसा चाहे कुछ हो जाए लेकिन बंदा मोमिन हर हाल में कामयाब है। वो हादसे में भी अपने रब को याद रखता है, वो खुशहाली में भी अपने रब को याद रखता है। जब घर से निकलता है तो अल्लाह पर तवक्कल करके निकलता है और अपनी जुबान से कहता है कि बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह, अल्लाह के नाम से मैं बाहर निकला हूँ, मैंने अल्लाह की दाद पर भरोसा कर लिया है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कोई मामूली जिक्र नहीं। आदमी हादसात से, मुसीबतों से, बलाओं से, परेशानियों से महफूज हो जाता है, लेकिन हम लोगों को आदत ही नहीं। टाटा, हाय हाय, बाय बाय, ऐसा सबक हो गया है कि हर छोटे बच्चे को विदा करते वक्त अच्छे अच्छे नमाजी, परहेजगार, दाढ़ी वाले लोग भी टाटा ही सिखा रहे हैं। जिसको देखो टाटा ही बोल रहा, अरे अल्लाह हाफिज कहिए, अस्सलामु अलैकुम कहिए, सलामती हो तुम पर, घर से सलामती की दुआ दे के निकले, विदा करने वालों से सलामती की दुआ दे के निकले और अल्लाह पर भरोसा करके निकले, लाहौल पढ़कर निकले हैं। खुदा ना खास्ता हादसा आ भी गया तो ऐसे हादसे में मारे जाने वालों की अल्लाह से उम्मीद है कि मौत उनकी ईमान पर ही आ सकती है। और फिर जो लोग अल्लाह को याद किए बगैर दुनिया से चलते हैं, वो अगर हादसे का शिकार हो जाते हैं तो फिर उनको न खुदा याद आता है, वो तो बस रोते पलाते हैरान परेशान, उनको सब्र और शुक्र की तालीम ही नहीं, तो उनका पूछना ही क्या है। बात तो सिर्फ हमारी अपनी है कि मैं और आप अपने घरों से जब निकलें तो इस बात को अपना मशगला बना लें कि जब भी घर से निकले, घर से निकलने की दुआ पढ़ ली जाए, जब भी सवारी पर बैठे सवारी की दुआ पढ़ ली जाए, और
मशगूलियात से, लहव व लईब से, गानों से, फिल्मों से, फहाशी से अपने आप को महफूज रखते हुए, अल्लाह को याद करते हुए अपना सफ़र जारी व सारी कर रखें। सऊदी अरब में लोग अपनी कारों में कुरान की तिलावत लगा लेते हैं, घंटे दो घंटे की ड्राइव है और दो तीन पारे समाअत करते हुए सफ़र गुजर जाता है। ये कितना मुबारक सफ़र होता है। अगर इसके दौरान मौत आ जाए तो मौत कितनी मुबारक होती है। अल्लाह की याद में अगर मौत आ जाए तो वो मौत मुबारक है। अल्लाह की नाफरमानियों में अगर मौत आ जाए तो आदमी के लिए जहन्नम रसीद होने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं। हदीस में आता है कि जो आदमी जिस हालत में मरता है कयामत के दिन उसी हालत में उठाया जाएगा। गाने सुनते हुए, फिल्म देखते हुए मौत आएगी, उसी हालत में कयामत में उठाया जाएगा। अल्लाह को याद करते हुए, कुरान पढ़ते हुए, अल्लाह का जिक्र करते हुए अगर मौत आएगी उसी हालत में कयामत के दिन उठाया जाएगा। इसीलिए हुज्जाज इकराम के बारे में आता है कि मनासी के हज के या हज के सफ़र के दौरान में किसी का इंतकाल होता है तो कयामत के दिन वो हज करता हुआ उठाया जाएगा। रोज़ेदार की मौत जब रोज़े की हालत में आती है तो रोज़ा रखे हुए उसकी कयामत के दिन बेअसर होगी। इसलिए इस ज़िंदगी को गनीमत जानना चाहिए। हर आने वाला लम्हा इंसान की ज़िंदगी से एक एक लम्हे को माइनस कर रहा है, कम कर रहा है। गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मुनादी, गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मुनादी, गर्दों ने घड़ी उम्र की एक और घटा दी। एक एक जो घड़ी की टिक टिक चल रही है, आपकी डिजिटल क्लॉक का एक एक सेकंड जब मूव हो रहा है तो ये एक एक सेकंड हमारी और आपकी ज़िंदगी को माइनस करता चला जा रहा है। अल्लाह ने जितनी ज़िंदगी फिक्स की थी उसमें से एक एक लम्हा कम होता चला जा रहा है। नतीजा ये है कि जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है इंसान अपनी मौत से करीब तर आता चला जा रहा है। और ये मौत ऐसी अटल हकीकत है कि जिसको बड़े से बड़े जालिम ने, बड़े से बड़े बादशाह ने इनकार करने की जरूरत नहीं की है। हर एक जालिम को इस बात की फिक्र लगी रही कि मैं मर जाऊंगा तो मेरी सल्तनत का मेरे बाद क्या होगा। इसीलिए लोगों ने बच्चों को पाला और बहुत सारी तदाबीर की, लेकिन मौत का इनकार लोगों ने नहीं किया। खुदा का इनकार किया, रसूल का इनकार किया, अल्लाह की किताबों का इनकार किया, कयामत का इनकार किया, लेकिन मौत का इनकार करने वाला आज तक दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ। ऐसी अटल हकीकत है। और कुरान मजीद ने पुकार कर कहा है कुल नफ्सिन दाइकतुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। और फिर यह भी फरमाया कि इस जमीन पर जो कुछ है वो सब कुछ फना हो जाएगा, कुल्लु मन अलैहा फान, और फिर कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा, हर शय हलाक होकर रहेगी सिवाय अल्लाह ताला की दात के। जब ये हकीकत है तो इस दुनिया से जाना अटल हकीकत है, कोई इससे इनकार नहीं कर सकता। हादिसात होते रहे हैं, हमको तो हादिसात से अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। और जो उसमें मुसलमान है उनके लिए दुआएं मगफिरत की जाए, और आम इंसानों के लिए अमन की, सलामती की दुआ की जा सकती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इन हादिसात से हम सबको सबक लेने की तौफीक इनायत फरमाए, अपनी मौत की तैयारी करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक इनायत फरमाए। और जो भी लोग अभी दुनिया में जिंदा हैं अल्लाह ताला उनको अमन सलामती अता फरमाए, जो मोमिन हैं उनको इस्लाम पर जिंदगी अता फरमाए और ईमान पर खातिमा अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।